हेलो हाय गाइड्स, मैं आज आप सबको गाना सुनाती हूँ जो अंतरा सिंह आई हुई हैं। एक बेर दुई बेर तीन बेर, तो यही आज मैं आप सबको गाना सुनाती हूँ। कैसे लगता है आप लोग कमेंट में बताइएगा। और मेरा नाम है काजल निगम। मैं काजल निगम अवधी ऑफिशियल चैनल पर काम करती हूँ। तो आइए मैं आज आप सबको सुनाती हूँ, साथ साथ कॉमेडी भी करती हूँ। जिस चैनल पर कॉमेडी करती हूँ चैनल का नाम है किन स्टूडियो। अगर आप ये नाम यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो ज़रूर पाएंगे। बल्कि एक कॉमेडी वीडियो नहीं, बहुत वीडियो पड़ चुका है। और आप लोग अगर देखना चाहते हैं तो चैनल का नाम है किन स्टूडियो, यूट्यूब पर सर्च करिए और कॉमेडी का मज़ा लीजिए। और हम सब कॉमेडी अभी 2 दिन हुआ है करके आए हैं। कॉमेडी का नाम है भौजी भैल छुहारा। तो भौजी भैल छुहारा, छुहारा तो हम ही वह वीडियो में रहनी। तो आप लोग ज़रूर वीडियो देखिए और देखने के बाद कैसे लगता है आप लोग कमेंट में बताइएगा। तब तक के लिए आइए मैं आज आप सबको गाना सुनाती हूँ। बार बार का पूछेलू पियवा का कैले बा, मुँह दिखाई में हमके सोना के टिकवा दिले बा। एक बेर दुई बेर तीन बेर चार बेर पाँच बेर चुम्मा ले ले बा। एक बेर दुई बेर तीन बेर चार बेर पाँच बेर चुम्मा ले ले बा। तो गजब के सब वीडियो बनावत तनी हो। आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि मैं कैसे गाती हूँ, कैसे दिखाती हूँ आप सबको। देखिए ये मेरा घर है। मैं बहुत कलाकार हूँ, सिंगिंग भी करती हूँ और कॉमेडी भी करती हूँ। तो आप लोग ये सब देख ही रहे हैं और आप लोग स्थिति देखकर मेरा देखिए कैसे स्थित है। और वीडियो देखिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, आगे बढ़ाइए। तब तक के लिए नमस्ते।